नमस्कार दोस्तों। आपकी सेवा में फिर से हाजिर हुए हैं हम एक और नई प्रोडक्ट लेके, जो डाबर कंपनी का है। सीतोपलादी चूर्ण, खांसी से राहत। दोस्तों ये बहुत बढ़िया पाउडर है। जो पेशेंट खांसी से परेशान है, कोई सी भी खांसी हो, नई हो पुरानी हो, किसी भी प्रकार की खांसी हो, बलगम वाली खांसी हो या सूखा धसका हो, अन्य प्रकार की खांसी हो, चाहे किसी भी प्रकार की खांसी हो, ये हर खांसी में की बहुत बढ़िया प्रोडक्ट है। चूरन टाइप का है ये। इसका लेने का तरीका मैं आपको बताना चाहता हूँ। एक गिलास पानी में, एक गिलास गर्म पानी में 2 चम्मच इस पाउडर के डालने हैं और घोल बना के पीना है सुबह शाम ओनली। और ये इतना बढ़िया पाउडर है कि अगर खांसी से अगर आप बहुत ज़्यादा परेशान हो तो 3 दिन में खांसी ख़त्म। ये सिर्फ इसका रिजल्ट इसीलिए अच्छा लगा है क्योंकि 3 दिन में खांसी ख़त्म कर देता है। ये बहुत बढ़िया प्रोडक्ट है। सीतोपलादी चूर्ण है, इसका डाबर कंपनी का बना हुआ है और 60 ग्राम का है। कोई ज़्यादा महंगा नहीं है, 134 रुपये का है। बहुत बढ़िया प्रोडक्ट है। एक बार इसको यूज करके ज़रूर देखें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें लास्ट में, अगर अच्छा लगे तो। नहीं तो कोई बात नहीं है।